ड्रेस आ इन्हें देते लोड़े कितनी देर की मांगते दे दे Okay, so the darshan there is done and now we are going to the Harsh Parvat. अब बस ascend करेंगे. I don't know if it's visible in the camera or not, but I can see the windmills. यहाँ से अब off-road चालू होएगा. 7-8 किलोमीटर का. Around. Oh man. Now the road is terrible, absolutely terrible. I mean, there is no road. Hey, bandar. This is our own little Ladakh. Our Rajasthani Ladakh. The view will just keep getting better. So strange. All of these little shrubs or whatever they are, they're all green. Man, they are so huge up close. So huge. पहले मंदिर जाना है या फिर व्यू? दोनों में से कहीं भी चल सकते हैं. वहाँ शेड में लगाते पर वहाँ बंदर है साले. मेन स्टैंड पे मत लगाना. क्यों? वो देखो मेन स्टैंड पे लगाने से वो होता है. मैंने लास्ट टाइम भी देखे थे. गिरा देते हैं भाई ये बंदर. The beauty is that all of them are moving in same this thing. भला इन सबके पंखों की लोकेशन एक ही है. Almost. Camping site? What? पहले मंदिर हुआ. Gangsters. Gangster. ऑफ करते हुए फोन फॉर्मेट कैसे हो सकता है? जैसा ओनर वैसा मोबाइल. सोते ही सब कुछ भूल जाता है. और जब अपन पराठा कर रहे थे वहीं निकाल के मैंने ऑन किया. डिक्रिप्शन. इतनी तो अंग्रेजी भी नहीं आती. डिक्रिप्शन का मतलब क्या है? मैंने कर ले जो करना है तेरा मर्जी. ओके कर दिया होगा आपने. पता ही नहीं क्या मांग रहा था. उड़ गया सब कुछ. मोबाइल ही डिलीट कर दिया. यही होता है जब जिसके पास इंटरकॉम हो वो इंटरकॉम हटा के ईयरफोन्स पे आ जाए तो. अरे चल लो यहाँ से. भाई क्या हो रहा है? पागल हो गए सब बंदर. ऑलराइट, सो नाउ वी आर गोइंग टू
go see the windmills. I mean windmills तो दिख ही रहे हैं, पर मतलब व्यू पॉइंट पे जा रहे हैं हम, विंडमिल्स के पास। व्यू ब्रो, और झाड़ में घुसा देते ना, वहाँ घुसा देते, that would have been much better, you know. Yeah? Nothing, man. Let's go. Now I'm the serial killer. Hey, now I'm the serial killer. Wow. क्या देगा? वो जो सिटी है, जयपुर। वाह। अरे सीकर और क्या, दिमागदार। वो बंदर अलग ही जोन में भाई, इसको कैसे धक्का मारा उसने, पर आप उसे आंखों में देख रहे थे ना, तो बस वो दांत दिखाने लग गया। हाँ, अरे पागल होते हैं, इनका थप्पड़ बहुत खतरनाक होता है भाई, बहुत। मैंने नहीं खाया, बट आई नो पीपल जिनके थप्पड़ पड़ी है। सही में बहुत तेज मारते हैं, बहुत तेज। और भाग और जाते हैं, या तो खा जाते हैं या फिर थप्पड़ मारते हैं। सही में भाई। ऑलराइट, मज़ा आ रहा है यार, आज बहुत थोड़ी चिल राइड है, सो आई एम नॉट रियली टॉकिंग और व्लॉगिंग मच, आई एम रियली सॉरी अबाउट दैट, बट आई एम डेफिनेटली एंजॉयिंग। किन पत्थरों की? बाहर से है वो, निकले से है। वो जो नीचे वाली सही आ रही है? आपके मोबाइल से मेरी भी खींच देना यार। यहाँ तो बिना बाइक चालू करा के भी ले जा सकते हैं। मैं हमेशा लेके जाता हूँ। Ever heard a Royal Enfield this quiet, bro? My front forks definitely need to be rebuilt. They need rebuilding for sure, 110%. कितने haunted लग रहे हैं ना ये पेड़। मस्त जगह है यार राजस्थान भी। मेरे को ऐसी अजीब चीजें अच्छी लगती है यार। पता नहीं क्यों यार, मुझे कुछ अलग ही लेवल पे करती है, पर सही में। चलो They are cool like that. Too cool like that. देख तेरी रिकॉर्डिंग कर ली भाई। कर ली।